ये हालात है मुल्क के, देख लें आप। आज पूरी कराची में इस तरह बंद किया हुआ है महंगाई की वजह से, लोग बाहर निकले हुए हैं आज, ये आप देख सकते हैं। ये लांडी का एरिया है, लांडी अस्पताल चुरंगी, लालाबाद, शेरपाव, बुलेवन, अस्पताल चुरंगी, हुसैनी चुरंगी जोन, ये तमाम एरिया जो है बंद किया हुआ है महंगाई की वजह से। ये आप देख सकते हैं रोडों पर आज आवाम बाहर निकली हुई है आज। ये देख सकते हैं आप। कोई ट्रैफिक को नहीं आने दे रहे गाड़ियों को, ये देख सकते हैं आप। पूरी आवाम बाहर निकली हुई है, देख लें आप।